किस्म की कोई शख्स सख्त बीमार है ना, उस पर आप जब भी ये दुआ पढ़ोगे ना, वो बंदा फौरन ठीक हो जाएगा, क्योंकि ये एक ऐसा अमल है कि जो फरिश्तों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दम किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक हुए। अब वो दुआ कौन सी है आपने जरा नोट करना है। वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि अर्क़ीका वल्लाहु यशफ़ीका मिन कुल्लि दाइन यूज़ीका व मिन कुल्लि नफ्सिन हासिदतिन व तरफ़तिन ऐनिन वल्लाहु यशफ़ीका। कितनी आसान सी दुआ है। इस दुआ को आपने करना क्या है, कोई शख्स बीमार है, आपका भाई है, बहन है, माँ बाप, रिश्तेदार, चाचा चाची, कोई भी शख्स बीमार है, कोई दोस्त है, घर में बीवी है या शोहर बीमार है, उस पर आपने एक दफा इस दुआ को पढ़कर से दम कर लेना है। इंशाअल्लाह रब की जात से उम्मीद है कि आपका शोहर